दोस्तों जैसा आप देख पा रहे हो गाड़ी है हमारे पास अर्टिगा लेटेस्ट वाली, और इसके अंदर आवाज़ आ रही है इंजन के अंदर। जैसे आप ये साउंड सुन पा रहे होगे, ये साउंड जो है इंजन के अंदर आ रहे हैं। ये गाड़ी स्टार्ट होने के बाद विदाउट एसी हमारे ये साउंड आ रहे हैं, क्योंकि हमारा एसी जो है वो बिल्कुल बंद है। आप देख पा रहे हो सिर्फ जो है हमारा जो है कंप्रेसर की पुली घूम रही है, क्योंकि एसी हमारा बंद है बिल्कुल। तो फिर भी हमारे इसमें जैसे सुन पा रहे हैं ये आवाज़ आ रही है बहुत खतरनाक वाली इंजन के अंदर। तो उसके लिए हम सबसे पहले हम बेल्ट उतारते हैं। बेल्ट उतारने के बाद हम चेक करेंगे, हमें कंफर्म हो रहा है कि वाटर पंप की आवाज़ आएंगे। फिर भी एक बार बेल्ट उतार करके हम चेक करेंगे और फिर देखते हैं कि वाटर पंप में आवाज़ है अल्टरनेटर में या किसी एडजस्टर बेरिंग में। तो चलिए देखते हैं। अभी जो कि हमने चेक किया था गाड़ी के अंदर, वो वाटर पंप आवाज़ कर रहा था। तो अभी हमने वाटर पंप जैसे ही खोला है, तो आप देख ही पा रहे हो यहाँ से हमने वाटर पंप जो है इसका खोल दिया है, क्योंकि हमने जैसे ही बेल्ट उतार के चेक किया था तो उसके अंदर वाटर पंप की आवाज़ आ रही थी। और वाटर पंप हमने खोल दिया है। वाटर पंप जैसे हमने बाहर निकाला है चेक करने के लिए, तो इसके अंदर जो है जो बेरिंग होता है वो आवाज़ कर रहा है इसका। इस तरीके से चलने पर अगर आप हाथ लगा के चेक करोगे तो उसके अंदर जो है वाइब्रेशन आ रही है, जो कि बेरिंग जो है अटक कर चल रहा है उसमें। तो अभी हम जो है इसका वाटर पंप जो है नया डालते हैं इसके अंदर, और फिर चेक करते हैं कि गाड़ी का साउंड हमारे कैसे है। तो चलिए वाटर पंप नया लगाने जा रहे हैं। अभी गाड़ी अभी हमने स्टार्ट कर दिया है, वाटर पंप हमने गाड़ी का बदल दिया है। और जैसे आप देख पा रहे हो ये अभी गाड़ी हमारी स्टार्ट है और साउंड बिल्कुल नॉर्मल आ रहे हैं। कोई साउंड हमारे एक्स्ट्रा नहीं आ रहे हैं इंजन के अंदर, कोई भी साउंड नहीं आ रहा है वाटर पंप चेंज होने के बाद, क्योंकि जो आवाज़ आ रही थी वो वाटर पंप की थी। ये अभी कोई साउंड नहीं आ रहा है, गाड़ी स्टार्ट है बिल्कुल। वाटर पंप हमने नया डाल दिया है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।